दोस्तों मैं आया हूँ विंडो एसी का कंप्रेसर चेंज करने के लिए। मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा विंडो एसी का कंप्रेसर है और कौन सा यूनिट में मैंने लगाया है। देखो दोस्तों, ये कंप्रेसर है, ये ओल्ड कंप्रेसर है जो कि 5532 है और इसको मैंने निकाल के इधर रख दिया हूँ। और इसके बदले में ना मैं एक नया कंप्रेसर लेके आया हूँ दूसरे ब्रांड का। वो एसी यूनिट में मैंने फिक्स किया है। मैं दिखा देता हूँ, देखो ये यूनिट में मैंने कंप्रेसर को फिक्स कर दिया है जो कि 2 टन का है। और उसके बाद से मैं वैक्यूम कर रहा हूँ। वैक्यूम करने के बाद यूनिट ओके हो जाएगा।